चलो घंटी बज गई, कहाँ जा रहे हो? चुपचाप पढ़ाई करो। चलो अब दोस्तों से मदद मांगते हैं। अरे ये तो चिंटू ने भेजा है, उनको निकालना पड़ेगा। चिंता मत कर दोस्त, मैं हूँ। ये लो चिंटू पकड़ना। अरे वाह, अब इनसे बहुत सारे फूल तैयार करते हैं। अरे बाप रे, मम्मी आ गई। मम्मा हम पढ़ रहे हैं, चलो मम्मी का ध्यान भटकाते हैं। अरे ये कैसे गिर गया? मैडम सर ये फूल ले लो, आपकी जोड़ी हमेशा रहेगी। अरे ऐसे चुपचाप पढ़ाई कौन करता है? ये क्या नकली? ये भी नकली, उन्हें तो छोड़ूंगी नहीं। चिंकी भाग, मम्मी आ गई। कहाँ तक भागोगे? अरे दादी ये लो, हमने आपके लिए लाया है। दादी जी ये लो। अरे थैंक यू बेटा। अरे दादी ये तो हमारा फर्ज बनता है। वाह मेरे बच्चे, ऐसे ही रहना।